जब तुम उंगलियों को चटकाते हो तो असल में हड्डियों के बीच की जगह अचानक फैल जाती है। इससे अंदर का दबाव गिरता है और जॉइंट के लिक्विड में मौजूद गैस से छोटे छोटे बुलबुले बनते हैं और वही बुलबुले अचानक फूटते हैं। यही होता है वो कड़क वाली आवाज। अब एक जरूरी बात सुनो, ये गैस बुलबुले तुरंत वापस नहीं आते। उन्हें दोबारा बनने में लगभग 30 मिनट लगते हैं। इसीलिए एक ही उंगली को तुरंत 2 बार क्रैक करना नामुमकिन होता है। और हाँ, अगर ज्यादा जोर लगाया तो क्रैक नहीं होगी, सीधा उंगली डिसलोकेट हो सकती है।